কি হলো? टैक्सी टैक्सी अरे दादा रे रुको जरा भाई भाई सर्दी हुआ है भाई পরের মধ্যে লড়াইটা চলবে। टैक्सी अरे भाई समझ नहीं आ रहा तुमको? सर्दी हो गया एक बार बोले समझ नहीं आ रहा, जाइए ना उधर जाइए। अरे भाई কি হলো দাদা কি হলো सर्दी हुआ है क्या यार क्या मर गया सर्दी हुआ है इसीलिए কি হলো বলবেন তো আমি এইদিকে কেন গেলে যাবো? আরে এক্স হচ্ছে ওখানে দাঁড়িয়ে আছে এদিকে চলে এলো একটু খেলা দেখতে আসলে হারামি যায় কি বলেন? अरे भाई सर्दी अरे भाई सर्दी अरे भाई सर्दी हुआ है भाई सर्दी हुआ है भाई